को दिखा रहा हूँ जब कोई कभी आपका गाड़ी पंचर हो जाए तो चक्का को कैसे बदलते हैं। तो देखिए, पहले इसको निकाल लेते हैं, इस 3 नट रहता है, उसके बाद इसको निकालते हैं। तो देखते जाओ, मैं इसको बना रहा हूँ कैसे। ट्रैक्टर आवा था, डिग्गी खोल तो। और इसके लिए दोस्तों, जैसे ही आप इसका नट खोल लेंगे, 3 नट को उसके ढीला करने के बाद आप इस पे स्टेपनी लगाएंगे। इसे बोलते हैं स्टेपनी। इसको देख के लगाना पड़ता है। इसको यही को तो खींच, इसे बोलते हैं स्टेपनी दोस्तों। और ये इसका औजार है जिसमें इसको ढीला करते हैं बेबी। नीचे कर लगी थोड़ा सा। हाँ बस, अब खाचन देंगे। ऊपर कवर कर, यही पर करना। ठीक, यही पार हो, बीच में नहीं आवे। बीच में तो ही कर। चल ठीक, मतलब तो यही पर रही थी सड़क थी। इसको फुसेर देते हैं। इसके बाद इसको इसमें जूम तो करेंगे, ऐसे घुमाते बेबी। देखो देखो, इधर से इसको ऐसे घुमाते हैं और ये चक्का ऊपर होते जाते धीरे धीरे। जब तक पानी भरे रही तब तक घुमाता करे कभी। अरे हाँ, उठा है, देखिए जमीन से ऊपर उठता है चक्का। नहीं आओ, थोड़ा सा धीरे देखो। थोड़ा सा लग, फिर इसको घुमाइए धीरे से देख के। हाँ अब, हाँ और ठोकन आओ। आपको छत्तीसगढ़ी में भी समझा देता हूँ। ठोकन आओ, घुमाओ। घुमाते जाते ये हीरो है। ये तो घुमा चक्कर। गियर लगा ले बेटा, न्यूट्रल कर और घुमा थोड़ा सा भी, थोड़ा ऊपर उठ, न्यूट्रल कर गाड़ी में। अरे ऊपर उठाना, ऐसे काट रहेगा। भाई पंचर हो गए बस। चल हवा खुलेगा भी। चाबी धरे ना, चाबी न्यूट्रल कर। ट्रेनिंग देवा थंगा पंचर बनाए की। अब देखिए, पाहे वाला तो यह नहीं मिला, तो इस राज्य में ले आए। मैं तो वीर पना कहाँ गए? वही में रखो ना, ताने मिला तो स्टेपनी तारे पर नट मल्ला कहाँ रखे थे? वही में। जैसे ही उला का थे, फिर लोहा घुमाते ला जेक राट। जैसे ही जेक राट को लगाते हैं, उसके बाद चक्कर ढीला हो जाता है। उसके बाद इसको निकाल लेंगे। वीडियो बना था ना, सब एडिट हो जाए। किसी यहाँ पंचर दुकान नहीं बोलती। अरे 2017 की तब नहीं यार। बनवाबू ना, जा तो भैया, बाद में वाला नहीं। कभी भी धोखा दे दी किसे। देख लो, जैसे ही पहिए को निकाल दिया, अब दूसरे वाले पहिए जो पहले से रिजर्व रखे रहते हैं उसको अब इसमें लगाएंगे। इसमें हवा ठीक है नहीं, जरूरी थी क्या एक बार।
आंकड़ा आंकड़ा में डाल भी 3 ठो। पहले को लगा कर दो नट को आंकड़ा में हाँ ऐसे ऐसे एक अक्षन के आड़ में रहीस ना 3 ठन नट दे धरे छ ना नहीं समझता निकाल ये में डाल वो में डाल तब वो 3 एक काड़ में रहीस। देश ने महिला हाली थे भी आयल वाइल डालूँ भाई एक आदमी स्टिकर चिपका दूँ इसे। अभी एक कौन वाला नट है सब नट एक ही का तो सब नट एक रही। मैं कहा तो ओकर अलग ही का रुक जा ये उतारे के बाद इला टाइट करे लागथे काला जेक ले उतारबो नहीं काबर भी तबे टाइट होई रे। वो दब जी तो कहाँ टाइट हुई घूमे नहीं भी चक्का नहीं घूमे टाइट होई। हाँ देखो नया ट्रिक बता रहा हूँ जेक को उतारने के बाद ही टाइट करना है। कहाँ कुदावत लाए हम कि नहीं कहा थे ऊपर हो भी अब ठीक कहाँ कुदावत ना नहीं जमीन से नीचे आ रहे ये यही में के है तो संडी में घुसे नहीं गिट्टी तो ही जगह पड़ी भी होती गिट्टी नहीं पड़ी थी हवा भी हवा पड़ी है संडी मेरे को है बराबर है पूरा हवा पूरा बढ़ गया। इतनी रोड में चल जाए क्या कहाँ वहाँ 5 किलोमीटर घूमे हैं हाँ उठी जाबो भैया काली रावण है। अब 10 दिन में पहली बाद में लगाबो को आसानी उल्टा लगा पकड़े तो नहीं है। देखो तो कस के टाइट कर मैं सामान रखूं बे ट्यूबलेस बना के किसे तुरंत छेदा कर वह लगा बन जाते हवा डाले के गोड़ वाला रख ले रहूं नहीं तन कुछ चीज की चिंता नहीं। चलो तीनों लोग टाइट करते रहते देख करो जो कब टाइट कर ली मोर सेव नहीं है ताकत है चल ले ऐसे भी चक्कल तो वो बनाबो चबी बदल वो थाने फटे वाला नहीं रखा ना किसे चल जी अब दिला लगाऊ 6 बहुत है यार कैसे एक ढीला रही 6 थोड़ी ढीला रही नहीं 3 ठो में गड्ढा रम लगी जाएगा देखते रहो धूल भी होता है दोस्तों देख लो बनाते समय तो अगर किसी का सर टकला है तो उसमें बहुत धूल जम जाता है मेरा भी है टकले से लोग तो गाड़ी चला नहीं पाते हैं चुंडी वाले का नहीं रहता क्योंकि गाड़ी लेते तो बाल झड़ जाता फालतू लगाओ तुम पंचर बनाबो नहीं हम फिर निकाले निकाले बिल के अपना पंचर लगा के बाद बनाबो लगाबो पंचर लगा कर बना कर नहीं तब लगाबो हाँ वो टायर के साथ लगा तो खोलबो कैसे अबे नटला भी लगा दे रही था ये नट लगा हाँ बे मैं खतरा रही थी यार देमा यार कैसे लवड़ा वाल से जाके चिल्ला कौन चुरी खा जी तुम हो अब बकेल लागी
ना ऐसे ही टाइट कर देना, ऐसे टाइट कर दे रही है। मेरे बनाबो नहीं, मेरे फिर निकाले चल रहा है साला, लेकिन पूरा